हेलो दोस्तों, मेरा नाम है शुमन। आप देख रहे हो अपलोड गन चैनल। मेरे चैनल पे आप सबका स्वागत है। दोस्तों, हम लोग जब काइनमास्टर पे वीडियो एडिटिंग करने जाते हैं तब देखते हैं एंड का जो साउंड होता है वो बहुत ज़्यादा कम रहता है। दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा वो प्रॉब्लम कैसे आप सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों, इसके लिए मैं मेरा जो फ़ोन है उसका स्क्रीन आपको ऑन करके दिखा देता हूँ। ये प्रॉब्लम आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों, आप लोग देख सकते हो मैं काइनमास्टर पे आ चुका हूँ और इसमें लेफ्ट साइड में जो प्लस वाला ऑप्शन है इसमें जाना होगा और यहाँ पे 16:9 एस्पेक्ट रेशियो को सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे मीडिया पे जाना होगा और एक वीडियो को सिलेक्ट करना होगा और यहाँ पे टिक में क्लिक करना होगा। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो लेफ्ट साइड में मिडिल में एक सेटिंग वाले ऑप्शन है, इसमें जाना होगा और ऑडियो फेड आउट इसको डिसेबल कर देना है और यहाँ पे टिक कर देना है। दोस्तों, ये करने के बाद आपका जो साउंड प्रॉब्लम है, एंड साउंड प्रॉब्लम है, वो सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों, आप लोग ऐसे वीडियो का एंड में जो लो साउंड प्रॉब्लम होता है वो सॉल्व कर सकते हो। दोस्तों, मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो देखने के लिए। चलिए दोस्तों, तो अगले वीडियो में मिलते हैं।